जेडी फार्मा मेडिसिन में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बेनाड्रिल सिरप की, जो कफ़ के लिए आता है और इसके नुकसान यानी कि साइड इफ़ेक्ट, यूजेस और इंग्रेडिएंट ये किस किस चीज़ से मिलकर बना है। बेनाड्रिल नाम से जो सिरप मार्केट में आता है वो जॉनसन एंड जॉनसन लिमिटेड फार्मा कंपनी का है। इसका यूज़ हम खांसी और ज़ुकाम सर्द में करते हैं। बेनाड्रिल का जो ज़्यादा यूज़ है वो ड्राई कफ में किया जाता है, यानी कि सूखी खांसी में, और एलर्जी से रिलेटिव जो कफ होता है उसको में भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये 3 टाइप्स के इंग्रेडिएंट से बना होता है। इसमें होता है डेक्सामेथोर्फेन 14.8 पर 5 ml, और दूसरा साल्ट जो अपना अमोनियम सिट्रेट 138 mg पर 5 ml, और तीसरा इंग्रेडिएंट जो है इसमें सोडियम सिट्रेट 57.3 mg पर ml। चलिए अब हम बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट की, यानी कि नुकसान। बेनाड्रिल लेने के बाद अगर कोई भी सिम्टम दिखाई दे तो आप डॉक्टर से जाके मिलें, जैसे कि पेट दर्द होना, सिर दर्द, चक्कर आना, उल्टी और स्किन एलर्जी। अब बात की जाए अगर प्राइस की, तो बेनाड्रिल सिरप 150 ml के पैकेज में 100 से 120 के बीच में आपको फार्मेसी पर अवेलेबल हो जाएगी।